इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये फ़ैन की आवाज़ आपको शो हो रही है कि फ़ैन इसका चल रहा है और काफ़ी आवाज़ कर रहा है। और इसी प्रॉब्लम ये लैपटॉप हमें रिपेयरिंग के लिए आया है। इसको देखते हैं फ़ैन को कि प्रॉब्लम क्या है, ये रिपेयर हो जाएगा या ये फ़ैन जो है ना वो चेंज करना पड़ेगा। इसका पार्ट टूटा हुआ है या जो भी मामला है इसका वो क्लियर करेंगे। तो इसको शट डाउन कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी दोस्तों, अल्लाह के फजल और उसके करम से आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। ये तोशिबा का लैपटॉप है, सेटेलाइट सीरीज़ है, इसका मॉडल नंबर है सेटेलाइट C50A283। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये फ़ैन की आवाज़ आपको शो हो रही है कि फ़ैन इसका चल रहा है और काफ़ी आवाज़ कर रहा है। और इसी प्रॉब्लम ये लैपटॉप हमें रिपेयरिंग के लिए आया है। इसको देखते हैं फ़ैन को कि प्रॉब्लम क्या है, ये रिपेयर हो जाएगा या ये फ़ैन जो है ना वो चेंज करना पड़ेगा। इसका पार्ट टूटा हुआ है या जो भी मामला है इसका वो क्लियर करेंगे। तो इसको शट डाउन कर लेते हैं। ये शट डाउन किया है, बिस्मिल्लाह। ये ऑफ हो गया है। अब इसको ओपन कर लेंगे कंप्लीट लैपटॉप को। बिस्मिल्लाह। अच्छी बैटरी ओपन हो गई है इसकी। ये बैक कवर ओपन हो गया है। ये हार्ड ड्राइव बाहर निकाल लेंगे। अब ये टोटल स्क्रीन इसके ओपन कर लेते हैं। ओपन करके तो फिर इसकी बैक साइड जो है ना, बैक कवर वो ओपन कर लेंगे। इसका जो फ़ैन है वो इसी साइड के ऊपर लगा हुआ है। ठीक है, बिस्मिल्लाह जी। ये भी कीबोर्ड ओपन कर लेंगे इसका। ये कीबोर्ड ओपन हो गया। अब ये सी कवर के जो स्क्रू है ये स्क्रू ओपन कर लेंगे। ये आना वाली स्ट्रिप है, ये माउस पैड की स्ट्रिप है, ये ओपन कर लेंगे। बिस्मिल्लाह जी। ये डी कवर इसका ओपन हो गया। ये कागज़ एक आया हुआ है अंदर, लेकिन फिर भी देखेंगे, हो सकता है कागज़ की ही आवाज़ हो। कागज़ की ही लग रही है आवाज़। ठीक है, अभी इसको ऑन करके चेक कर लेंगे। इसकी सफाई वगैरह कर लेंगे थोड़ी सी बोर्ड की। ये बिस्मिल्लाह, ये सफाई हो गई है इसकी। ठीक है, फ़ैन ओके है। वो कागज़ इसके अंदर जो है ना वो आ रहा था, तो अब इसको जो है ना ओपन करके थोड़ी सी पेस्टिंग कर लेंगे। नहीं जी, ये पेस्ट इसको लगा दी है। ठीक है, फ़ैन भी साफ़ कर दी है। अभी ये हेडसिंग इसको लगा के तो पैक कर लेंगे। ठीक है, अभी स्क्रू उसके लगा के इसको ऑन कर लेंगे एक दफ़ा वेरीफाई करने के लिए। जी बिस्मिल्लाह। ये चार्जर्स का प्लग इन किया है। अभी ये पावर वाला बटन में पुश करता हूँ। ये चेक करें, ये फ़ैन इसका ऑन हो गया है। ठीक है, ये डिस्प्ले भी इसका शो हो गया है। लाइट इसकी चार्जिंग भी ऑन है। ठीक है, फ़ैन बिल्कुल ओके है अभी। तो अब इसको कंप्लीट पैक करके विंडो वगैरह इसकी रन करके फिर इंशाल्लाह इसको चेक करते हैं। हाँ जी बिस्मिल्लाह, ये पैक की है। अभी ये पावर ऑन करता हूँ मैं इसको। चेक करें, ये टर्निंग ऑन हो गया है, विंडो भी इसकी रन हो गई है। तो ये जो फ़ैन की आवाज़ थी ये बिल्कुल क्लियर हो गई है। फ़ैन की साउंड बिल्कुल क्लियर है। उसके बाद ये हवा भी इसकी जो है ना काफ़ी अच्छी हो गई है सफाई करने से। ब्लोर इसका जो है ना वो अच्छा हो गया। विंडोज़ की रन हो गई है, प्रॉब्लम सॉल्व हो गई अब। तो आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दें।
अल्लाह हाफिज़।